ज्वालामुखी का नाम संस्कृत शब्द अग्निकुंड से लिया गया है, जो अंग्रेजी में फायर पिट के बराबर होता है। ज्वालामुखी के अंदर कई तरह के धातुओं और खनिजों की मौजूदगी होती है, जिनमें से अधिकतर धातु लोहे, कॉपर, निकल और सल्फर होते हैं। ज्वालामुखी से निकलने वाली धुआएं और गैसें विभिन्न प्रकार की होती हैं, जिनमें से सबसे आम गैस सल्फर डाइऑक्साइड होती है। ज्वालामुखी के अंदर जलने वाली तापमान कई हजार डिग्री सेल्सियस तक पहुंच सकता है, जो मानव जीवन के लिए बहुत खतरनाक हो सकता है।